नमस्कार दोस्तों, मैं सुरेश जायसवाल, भारत का नागरिक, रानीगंज का वासी। कुछ हमको बोलना है रानीगंज के बारे में। हम लोग जब आसपास जाते हैं, देखते हैं, कुछ देखते हैं, ये हम लोग का कर्तव्य बनता है कि कहीं कुछ हो रहा है या कुछ अच्छा नहीं है या कुछ डेवलपमेंट का दरकार है तो प्रशासन को और जो आसनसोल म्यूनसिपल कॉरपोरेशन या जो भी कंसर्न ऑफिसर है, मेरी आवाज़, अपने नागरिकों का आवाज़ उनके पास पहुँचे। रानीगंज में जो एक प्लॉट है बर्न कंपनी इसको का, जो ईटा फैक्ट्री है, उसके सामने में एक ऑडिटोरियम बना था सीपीएम के टाइम में, और बहुत ही सुंदर उस समय बना था, बहुत स्पेशियस है। वहाँ पर नाटक हो सकता है, कोई भी प्रोग्राम हो सकता है, शादी ब्याह हो सकता है, कोई मीटिंग हो सकता है। तो उस जगह को जब हम जाते आते देखते हैं, मेरे दिमाग में बात आता है क्यों नहीं प्रशासन इसके ऊपर ध्यान देता। अपने रानीगंज के बड़े बड़े जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उनको अप्रोच करे या अपना फंड से उसको बनाए, गवर्नमेंट का ही रहे, उसको संचालन करे, संचालन के लिए किसी को दे दे जो उससे दो पैसा कमाए और गवर्नमेंट को भी दे, और उस जगह मेंटेन रहेगा और कितना काम में आएगा। नाटक, शादी ब्याह, कोई भी प्रोग्राम हो, कोई मीटिंग हो, कोई भी जो प्रशासन के बड़े अधिकारी सब आते हैं वहाँ अपना सेमिनार कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। वो जगह बहुत ही सुंदर है। मेरा अनुरोध है कि उस पर थोड़ा ध्यान दिया जाए। अपने रानीगंज में रानीगंज चैम्बर जो प्रेस वाले हैं उनसे मैं अनुरोध करूँगा इस बात को हाईलाइट करें, सबको रिक्वेस्ट करें, इस चीज़ को आगे बढ़ाएं, और जो इंडस्ट्रिस्ट है वो भी सामने आए। ये डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है। धन्यवाद दोस्तों।